हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बलगम जमा हो छाती में और खांस खांस के आदमी परेशान हो गया हो, बलगम ना निकलता हो तो उसके लिए आयुर्वेदिक नुस्खा। 2 चम्मच देसी घी एक छोटी कढ़ाई या फ्राई पैन में लें। उसके अंदर 4 काली मिर्च डाल दें और धीमी बिल्कुल स्लो गैस पर उसको गर्म होने दें। जब काली मिर्च फट जाएगी और झाग मर जाएंगे तो घी का रंग ज़रा सा गुलाबी हो जाएगा। उसके बाद एक कटोरी में देसी खांड 4 चम्मच लेके रखें। कटोरी स्टील की या पीतल की होनी चाहिए, कांच की ना हो। उसके अंदर उस घी को और काली मिर्च को उड़ेल दें। उड़ेल के ढक कर छोड़ दें। जब ठंडा हो जाए तो खा लें। इससे बलगम, छाती में जमा हुआ बलगम पतला होकर निकलता है और 1-2 बार खांसते ही निकलना शुरू हो जाता है। ऐसा रोज़ रोज़ करें जब तक खांसी ठीक ना हो। 10-15 दिन तक खांसी ठीक ना हो तो अपने डॉक्टर की राय ज़रूर लें। एक चीज़ का ध्यान रखें, इसे खाने के बाद आधा पौना घंटा तक पानी ना पिएं, ठंडी चीज़ें कोई ना खाएं। बहुत प्यास लगी हो तो दूध में पत्ती डाल के पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं, कॉफ़ी पी सकते हैं। बहुत कामयाब नुस्खा है। ज़रूर अपने दोस्तों को शेयर करें, खुद भी आजमाएं और कैसा लगा इसके कमेंट्स मेरे को लिख कर बताएं, ताकि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूं। धन्यवाद।